नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BRH फैक्ट पे। दोस्तों, ब्रह्मोस मिसफायर न्यूक्लियर वॉचडॉग ने भारतीय परमाणु हथियारों पर पाकिस्तान की चिंताओं को किया खारिज। चलिए बताता हूँ पूरी खबर क्या है। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए चलते हैं बिना टाइम गवाए अपनी खबर पर। दोस्तों, कुछ महीने पहले जब रूस की मिसाइलें यूक्रेन को तबाह कर रही थी, एक दिन अचानक भारत की मिसाइल पाकिस्तान में गिर गई। और वह कोई छोटी मोटी नहीं, सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों में से एक ब्रह्मोस मिसाइल जो परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम है। पाकिस्तान की सेना ये जानकर हैरान हो गई कि भारत की महाविनाशक मिसाइल देश में 1-2 किलोमीटर नहीं, पूरे 124 किलोमीटर भीतर आ गई और पाकिस्तान का पूरा निगरानी तंत्र फेल रहा। पाकिस्तानी नेता और मीडिया पर लोग भारत के खिलाफ आग उगलने लगे। ये दावा करने लगे कि भारत ने हरियाणा से जानबूझकर पाकिस्तान की तरफ मिसाइल दागी है। उन्होंने ये भी कहा कि ये एक तरह का टेस्ट था। उस समय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा था कि ये मिसाइल अनजाने में चल गई थी। उस दिन पाकिस्तान के मियां चुन्नू इलाके में ब्रह्मोस मिसाइल गिरने से किसी की जान नहीं गई थी, लेकिन पाकिस्तान ने दुनिया में अपनी इज्जत बचाने के लिए ये बात फैला दी कि पाक फौज इस मिसाइल को ट्रैक कर रही थी, जबकि सच्चाई सबको पता चल चुकी थी। बाद में पाकिस्तान ने ये कहना शुरू कर दिया कि वह रिवर्स इंजीनियरिंग करेगा। इसका मतलब वह ब्रह्मोस टेक्नोलॉजी को कॉपी कर लेगा। इसमें भी उसे मुंह की खानी पड़ी। एक्सपर्ट ने बताया था कि ब्रह्मोस मिसाइल गिरने के बाद पूरी तरह नष्ट हो जाती है, उसमें ऐसा कुछ नहीं बचता जिसकी नकल की जा सके। भारत की ब्रह्मोस मिसाइल की क्षमता 400 किलोमीटर तक मानी जाती है। भारत कई बार इसके टेस्ट भी कर चुका है। उस समय लोकसभा में रक्षा मंत्री ने कहा था कि भारत की मिसाइल प्रणाली बेहद सुरक्षित और भरोसेमंद है। उन्होंने घटना पर खेद जताया था। दुनिया ने भी भारत के बयान पर भरोसा जताया था। इसी पर आज खबर निकल कर आई है। IAEA यानी कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने कहा है कि ब्रह्मोस मिसाइल का विफल होना कोई बड़ी चिंता का कारण नहीं है और इस घटना ने भारत में परमाणु हथियारों या परमाणु सामग्री की सुरक्षा के बारे में कोई सवाल नहीं उठाया। दोस्तों, थोड़ा सा मैं आपको IAEA के बारे में बता देता हूं कि ये कौन सी एजेंसी है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ये एक इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण इस्तेमाल को बढ़ावा देना चाहते हैं और परमाणु हथियारों सहित किसी भी सैन्य उद्देश्य के लिए इसके इस्तेमाल को रोकना चाहते हैं। ये 1957 में संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के भीतर एक संगठन के रूप में स्थापित किया गया था। और मैं आपको बता दूं कि ये एजेंसी संयुक्त राष्ट्र महासभा और सुरक्षा परिषद दोनों को रिपोर्ट करती है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी को परमाणु हथियारों के प्रति अंतर्राष्ट्रीय चिंता के जवाब में बनाया गया था। दोस्तों, अब आपको समझ आ गया होगा कि ये कौन सी एजेंसी है और इसका क्या काम है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के डायरेक्टर ने कहा कि उनकी तरफ से इस घटना की कोई औपचारिक जांच शुरू नहीं की गई थी और ना ही भारत से IAEA द्वारा घटना का रिक्वेस्ट का अनुरोध किया गया था। पाकिस्तान ने ब्रह्मोस मिसफायर की घटना को संयुक्त जांच के लिए कहा था और मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान नकली समाचार रिपोर्टरों का इस्तेमाल कर रहा है और ये बताने की कोशिश की जा रही है कि भारत जिम्मेदार परमाणु शक्ति नहीं है। दोस्तों, पाकिस्तान जितना मर्जी चिल्ला ले, जितना मर्जी प्रोपोगंडा कर ले, लेकिन वह भारत के खिलाफ कुछ नहीं कर पाएगा। इसका उदाहरण आज इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के डायरेक्टर ने दे दिया है। दोस्तों, आपका क्या कहना है पूरी खबर पर? प्लीज कमेंट करना और मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।